तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप Redmi 14C 5G फ़ोन की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे एक सेटिंग देख सकते हैं मोनो ऑडियो, यह सेटिंग बंद होगा, इसको ऑन कर देंगे तो आपका साउंड बहुत ही इन्हेंस हो जाएगा। ऐसा और कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग बताऊँगा, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ यह आपके Redmi 14C 5G फ़ोन में कहाँ पर सेटिंग मिलेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद यदि आप Redmi 14C 5G फ़ोन की आवाज़ को बढ़ाना चाहते हैं तो आपको आना अपन फ़ोन के सेटिंग में आने के बाद सबसे पहले आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद आपको कॉफ़ी ऑप्शन मिलेगा, तो आपको सबसे नीचे म्यूजिक गेम मीडिया का ऑप्शन दिया होगा, इससे फुल कर देना। इससे भी आपका आवाज़ काफ़ी इन्हेंस हो जाता है। नीचे यहाँ पर काफ़ी और सेटिंग है, साउंड इफेक्ट का भी है, आप वो भी कर सकते हैं। अब आपको दूसरा सेटिंग करना है। आपको यहाँ पर ऊपर सर्च करने का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको एक सेटिंग का नाम सर्च करना है। आपको यहाँ पर लिखना है मोनो ऑडियो लिख के आपको ओके कर देना है। तो आपको इस सेटिंग पर आपको क्लिक कर देना। यहाँ पर आने के बाद नीचे देख सकते हैं यह सेटिंग बंद होता है। यह सेटिंग आपके फ़ोन के साउंड को इंक्रीज करने के लिए दिया होता है, तो इस सेटिंग को आपको इनेबल कर देना। इसको ऑन कर देंगे तो आपका Redmi 14C 5G का आवाज़ काफ़ी बढ़ जाएगा। तो इस सेटिंग को आपको कंप्लीट कर देना है। अब आपको बैक आना है, अबाउट फ़ोन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद EMI वर्जन या OS वर्जन होगा, उस पर आप 7 बार क्लिक करेंगे तो डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। किसी किस्म OS वर्जन लिखा होता है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे एडिशनल सेटिंग पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद आपको नीचे डेवलपर ऑप्शन मिल जाएगा, अब आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब आपको इसमें नीचे आना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। नीचे आने के बाद आपको एक सेटिंग मिलता है डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है, मैंने इसे ऑन करके रखा था। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है, तो इसको ऑन कर देना। इसको ऑन कर देंगे तो आपका साउंड 10 गुना इंक्रीज हो जाएगा। आपका स्पीकर से बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा होगा तब भी ठीक हो जाएगा। तो यही आपको 3 इंपॉर्टेंट सेटिंग करना है। दोस्तों यदि आपको यह वीडियो पसंद है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करेगा। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पे रैप अप करते हैं।